अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है सदा हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है रिपेयरिंग पॉइंट। ये हमारे पास जैज़ विंगल आई है नवाज़ शरीफ स्कीम में जो आई थी। इसका 500 का पैकेज था और 20 GB इसमें मिलता था। तो इसकी सिम वाली जो बेस है या जैकेट है उसका मसला आ रहा है। इसकी बेस के अंदर से सारे पॉइंट्स टूटे हुए हैं। इसका ये भी मसला है कि इसकी बेस मिलती नहीं है, या तो फिर किसी सेम विंगल से निकाल के लगाना पड़ेगी, वो विंगल नहीं मिलेगी कोई भी डेड में। तो इसकी बेस जो है, इसकी बेस इस तरह की है कि ऊपर सिम डलती है, नीचे इसमें मेमोरी कार्ड डलता है। तो सिम की ये बेस नहीं मिल रही थी। तो फाइनली हम इस पे जुगाड़ करेंगे अभी और सिम को ऑन करेंगे इस पे जुगाड़ करके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो अभी हम सिम की बेस जो है, इसके ऊपर वाला जो स्टील का जैकेट होता है उसको हम उतार लेंगे। इसके ऊपर एक पतली होती है कवर, उसको हम उतार लेंगे ट्यूज़र और काविया की सोल्डरिंग आयरन की मदद से। जैसा कि कवर को उतारने के बाद हम देख रहे हैं कि नीचे सिम के साथ जो बेसिस अटैच होती हैं वो बेस ही नहीं है इसमें। तो अभी हम किसी दूसरी विंगल से निकाल के इसमें बेसिस लगाएंगे। इस बेस में 6 पॉइंट्स हैं। उन 6 के 6 पॉइंट्स को हम ट्रेजर के साथ अच्छे से सफाई कर लेंगे जिस जगह पे हमने सोल्डरिंग करनी है। ये दूसरी कंपनी की ईवो विंगल हमारे पास है। इसके जो मेमोरी कार्ड है, मेमोरी कार्ड के नीचे जो पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स को निकाल के हम उस सिम वाली पॉइंट्स पे लगाएंगे।
से आपने इसके 6 की 6 पिनें चेंज कर लेनी है। इन 6 पिनों को चेंज करने के बाद एक के स्टार्टिंग पॉइंट्स जिस जगह पे हमने यानी कि सोल्डरिंग किया है उस जगह पे टेप लगा देनी है अपने कागज़ वाली जो होती है, टेप कट करके उसको लगा के उसके ऊपर आपने एलपी डाल देनी है। वैसे तो टेप पकड़ किए रहती है, लेकिन आप एलपी डाल देंगे तो उधर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। जो हमने जोड़ लगाए हैं जिस जगह पे हमने सोल्डरिंग की है वो जगह दोबारा शार्ट नहीं होगी, उस जगह से शार्ट नहीं होगा, शॉर्ट सर्किट वगैरह नहीं होगा, किसी किस्म का मसला नहीं होगा। तो एलपी हम इसलिए लगाएंगे इस पर। जो हमने बेस के ऊपर से स्टील का कवर उतारा था उसके जो पॉइंट्स हैं, जो बेसिस हैं, उनकी सफाई करके दोबारा उनको उधर सोल्ड कर देंगे अच्छे से। अभी हम इसमें सिम इंसर्ट कर लेंगे और इसको फाइनल पैक करने से पहले एक दफ़ा टेस्ट करके देख लेंगे। तो जैसे ही सिम पे सिग्नल आए हैं तो साइड पे मैसेजेस आना शुरू हो गए हैं सिम पे। अगर हम सिम की होम स्क्रीन पे आते हैं तो हमारे पास ये सिग्नल प्रॉपर इसके शो हो गए हैं, तो इसका मतलब है सिम बिल्कुल ओके चल रही है इस पे। अभी हम इसको उतार लेंगे, उतारने के बाद इसको पैक कर लेंगे। अभी जी तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।